केरा फूक मार क्या करिया देबू ने। तो राम राम भाई सारे भाई ने सवेरे सवेरे चल पड़े खेत का नहीं ट्रैक्टर अपना खेतों में जा रहा युद्ध बोनी जी भाई। आज लाइट नहीं आ रही मतलब देखा है जो लाइट आएगी ठीक है नहीं फिर ट्रैक्टर पास अपना पास जनरेटर ले आए दौड़ के जनरेटर का काम चलाना पड़ा युद्ध बोनी जी भाई हो गया ट्रैक्टर मिलते खेत में जाएगा भाई खेत होगा ला भाई इधर अपना खाद बीज लाइट हैगी खेत वाली नहीं होता भाई जनरेटर लिया पड़ेगा देखो चल जागा हम अपना इतने करा पानी पूरी चल गंदा हो गया भाई ट्रैक्टर आज नहीं करना भाई एक तो ये टायर चेंज कराने हैं रोज वीडियो अपडेट देख रहे हैं भाई इसको बाकी ट्रैक्टर दस क्या खड़ा सारा उस दिन बलोर मारा था धोया बंदा एक चीज और साफ करना देगा भाई लाइट पहला प्योता तड़ा वो DAP फिर दें पानी फिर दें जीरिया चिंटा बाकी ट्रैक्टर की लुक चेक करो भाई सवेरे सवेरे चला दिया पानी मिलते एंटी वर्क कर दो क्यारे भरने एक ही भरना है किश्ता अगला आधा भरना भर गया बोर बंद कर भाई इसमें गेट देख के आ रहा हूँ थोड़ी इसमें दे दिया पानी भी खाद गेट का इसमें देगा चिंटर पे थोड़ी गेटा लावा प्योर दी बो अपना काम गया निबड़ इनमें चल रहा भाई बोरी चलो मैं क्या बोर्ड का बावा इनकी फिर अपना ट्रैक्टर चल लगा रहा मिलते घर जाएगा मेरे भाई आ गया खेत में आए थे चल पड़े केरा चा गाज है अगले टायर पलटा है इसके ले फूक मार भी प्रेशर चेक कर हेलो बोर्ड जोर था मार हेलो तेरा को मिला रहा है कौन उठी बोल रहा है इतना के तेरे लव तो मिले ले और या मेरा अपना टायर पकड़े टायर छोटे पै दिए मार वीडियो तो बनाने नहीं भाई क्या था इस भाई की सीटी हो गई थोड़ी ही फोन की मेमोरी भर गई थी यार फोन रखी फोन का टाइम लैंप पहले रखा था इस भाई ने वो लोग को नहीं मिला वाला टायर पलट लिए जिन्हें राड देगा इसकी एक टायर लिया सरवाएगा नट लिया भाई सरवाएगा रहा लिया में कराएगा भाई एक बार लुक चेक कराना ट्रैक्टर की बाकी बहुत ज्यादा नीचा हो गया भाई अग देख दिखता हुआ वीडियो में भाई कितना झुक रहा अग से क्या करिया देबू ने के सर आ था गलत है जीत ने अरे मशीन मार देने मांगो मशीन सरे सरा ना फरी बना देगी शहर पे देना हम बड़ी राड मैं ले दे बगो वहां था यार दूसरी राड में सारे बड़ी राड ले रहा है ना वहां था इतने को ना फरी हो जाएंगे ना तिया ब्रिक चुड़ी के ना इतने के ट्रैली है आवा कौन मीटर मारया तने मीटर ले उठाएगा आज कौन नहीं आंदा मीटर ले उठाएगा देबू रुक जा पांच महीने हो गए टायर करा पड़े ये नहीं कोई हवा पूरी है मैं 40 पाउंड 20 खोल परला टायर की चल
शर्त लग गई यार पाला के ठंडा की 20 है 20 है 20 है अरे 20 है कौन दे ठंडा 100 रुपये ना ले दिखाइए एक मिनट दिखा गांठ तो पूरी 40 है 50 है अंदाजा सही है पर फालतू कर लिया साइड ना क्यों कर लेते ठंडा मंगाओ आई तो कर लेते मैंने ठंडा का कहंदा मंगा ले जी टूट रहा तेरा मंगा ले ठंडा तेरे लिए 100 रुपया में मंगा जी मैं मंगा ले नारायण दे क्यों भरा 10 पाउंड करी 800 रुपया लेना मेरे यार सारा ये पर लिया साइड आ यार अरे परले सामने रे अरे दोनों सार तेरी उड़ना क्या बोला अगर उल्टा को नहीं आंदा करा चल दे ब्रेक चोर क्यों जोर लगा रिया अच्छा भाई मत तंग करता है ना पाड़ी करता अरे पाड़े काट देने माटी ये तो सही अरे मां पी का आया तुम ले ले क्या तेरी भी के मोड़ांगे मोटरसाइकिल तेरा ठंडा मैं तो 20 रुपए देके भगता मीटर ले आ क्यों रहा बस 40 है 45 करनी है 50 है मरो अपना के ये देख ये क्या लिख रहा 50 तो हो जाएगा वेगी ए उरे भी अरे तो रही है ले इसी नाली लाया ये वीडियो ला रहे बना इसकी बनाई तो ला तो है गया वीडियो में ओ चला भाई आए चल मैं तेरे ठंडा देकर जाऊँ